So I'm going to start a video lecture that is on principle of design of main component of a power unit. Principle of design of main component of a power unit. Power unit is that is your engine supplying the power. So, principle of design of main components this topic, which is one of the most important part. So I'm going to start, and that is the topic which I have already written, principle of design of main component of power. Okay? And automobile battery gets its properly power from the engine fitted in it. Okay? From the engine it is getting the power. That engine is known as the power unit of the battery. The engine is known as the power unit of the battery. The main part of an automobile engine are internal combustion engine. And then the internal combustion engine. In this chapter, we shall discuss some consideration on the design of main component. सबसे main component पहले क्या था? Cylinder block. Okay? सबसे पहला main component was main component. सिलेंडर ब्लॉक के बारे में पहले हम थोड़ा सा अध्ययन करेंगे. इट इज मेन ब्लॉक ऑफ द इंजन व्हिच हाउसेस ऑलमोस्ट ऑल द एसेंशियल एंड मेजर पार्ट ऑफ द इंजन. इट फॉर्म्स द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द इंजन. ब्लॉक्स आर मेड फ्रॉम द ग्रे कास्ट आयरन और निकल क्रोमियम आयरन. इंजन ब्लॉक जो होता है वो निकल क्रोमियम आयरन या ग्रे कास्ट आयरन से बना होता है और एल्यूमिनियम अलॉय. एल्यूमिनियम अलॉय का भी बताया आपका सिलेंडर ब्लॉक. लाइट बट लेसर टफनेस. लाइट हल्का तो होता है, एल्यूमिनियम अलॉय टफनेस इसका कम होता है. द मेन पार्ट ऑफ द मेन पार्ट फिटेड इन इट आर अब तो मेन पार्ट क्या क्या होंगे? इंजन सिलेंडर एंड लाइनर. सिलेंडर हेड ठीक है. सेकेंड वन पिस्टन एंड कनेक्टिंग असेंबली. थर्ड वन क्रैंकशाफ्ट एंड कैमशाफ्ट. क्रैंकशाफ्ट और कैमशाफ्ट. फोर्थ मेन बेयरिंग एंड कैमशाफ्ट बेयरिंग. बेयरिंग पॉइंट कॉमन पार्ट है इसका. मेन बेयरिंग एंड कैमशाफ्ट बेयरिंग. फिफ्थ वाटर जैकेट एंड ओपनिंग ऑफ वाल्व एंड लुब्रिकेंट बेयरिंग. वाटर जैकेट जिसे इंजीनियरिंग करते हैं. सिक्स पार्ट ऑयल पाइप और ऑयल सम. इसके नीचे इंजन के नीचे पे जो का सम होता है जो का ऑयल होता है. देन वाटर पंप ऑयल पंप पुली एक्सेट्रा. फ्यूल फिल्टर एंड फ्यूल पंप. पुली एक्सेट्रा फ्यूल फिल्टर एंड फ्यूल पंप. ओके
Next part is your next part. Fuel coil, fuel pump, etc. Fuel filter and fuel pump. Then timing gears, valve lifting mechanism, all other necessary system, fuel injection, fuel ignition system, etc. Then the last one, that is the flywheel, exhaust and inlet manifold. Flywheel, exhaust and inlet manifold. Okay. ये तो माफ कर देते हैं जैसे कर लो एक बार थोड़े बार कर So now, in continuation of the discussion, I am going to tell you about the cylinder block. What are the main components which it contains? Cylinder block, what are the main components? That was engine cylinder and liner cylinder head. Number two, piston and connecting rod assembly. Number 3, crankshaft and camshaft. Number 4, main bearing and camshaft bearing. Number 5, water jacket and opening for valve and lubricant bearing. Number 6 was oil pan or oil sump. Number 7, water pump, oil pump, pulley, fuel filter, fuel pump, etc. Number 8, timing gear. Number 9, valve lifting mechanism. Number nine, all other necessary systems, fuel injection, fuel ignition, ignition system, and 10, flywheel, exhaust, and inlet manifold, etc. Okay? The block is designed in such a way that it should be strong enough to contain all above parts as per their requirements. It is cast in one piece from grey iron alloy with nickel or chromium. Some engine blocks are made of aluminium alloy in which cast iron or steel cylinder sleeves are inserted. Okay? Most of the engine blocks are cast in one piece for inline and V-shaped cylinders. In radial or aero engine, there are different barrel for cylinder which are held together within the crankcase. Okay? Now the next part come liner or cylinder sleeves. Next one is your liner or cylinder sleeves. Liner or cylinder sleeves, that is the number two. And in old engine, liners or cylinder sleeves are fitted in cylinder bores to obtain a standard size bore for over size piston after overhauling. Liners are also provided as original component or some engines. The liners provide a wear resistant surface for the cylinder bores of the engine block. ठीक है, liner जो होता है वो wear resistance provide करता है cylinder block का. Liners are made from chromium plated mild steel tube. Liner are of two type. दो type के liner होते हैं. Dry liner, they form metal to metal contact with the engine block all over the outer surface. Then wet liner,
These liners are in touch with the cooling water of the jacket at the outside surface. They are used in diesel engine to facilitate for fast cooling. When liner is worn out, generally it takes oval shape. घिस जाता है जब तो वो oval shape में हो जाता है. Then it is replaced by new one or reboard if tolerances permit. Next come piston. अभी तो हमने बोला liner and cylinder sleeve. Then third part comes piston. Piston of an IC engine is a cylindrical member open at lower side. It fits into the engine cylinder. It is connected to the crankshaft through connecting rod. Piston जो होता है connecting rod के through crankshaft से connected होता है. The upper end of the connecting rod is attached to piston by inserting a gudgeon pin or piston pin. The lower end is connected to the crankshaft at the crank pin. The higher pressure created by the combustion of the fuel and air at the top of the piston moves the piston rapidly towards BDC, bottom dead center. BDC, bottom dead center. This reciprocating motion is transformed into rotary motion through connecting rod and crank. The inertia of flywheel rotation help or move piston from BDC to TDC. Flywheel stores the energy obtained during the power stroke. ठीक है, ये piston का हुआ. Now design consideration of piston. Design consideration of piston. Okay, four part. Of piston, okay? Design consideration of piston. It should be able to sustain hammering effect of burning and expanding gases. ठीक है? Fluctuation side, fluctuating side, thrust load and high temperature of the gases. Temperature बहुत high रहता है ना अंदर piston में, तो उसको भी ये take over करना चाहिए इसको. For the above reason, the piston must be capable of bearing the high temperature and pressure and impact load, as well as it should also be light in weight. A lightweight piston reduces energy loss due to inertia and inertia loads on bearing due to change in the motion. Piston are made of cast iron, aluminium alloy. All alloy piston are light in weight. Aluminium alloy piston are light in weight and have higher thermal conductivity. Thermal conductivity piston का बहुत ज़्यादा होना चाहिए जिससे कि heat dissipation easily हो जाए. ठीक है? All alloy piston due to change in motion, piston are made of cast iron, aluminium alloy. Alloy piston are light in weight and have higher thermal conductivity. Therefore, widely used. Thermal conductivity बहुत ज़्यादा होती है alloy piston की, इसलिए हम इसको widely use करते हैं. The expansion of the piston skirt due to high temperature is controlled by making horizontal or vertical slot. Slot कटे रहते हैं उसमें piston के नीचे skirt जो होता है. On top side outer surface at least two ring grooves are provided for inserting compression ring and towards bottom side is one groove for oil ring. Piston में तीन ring जो होते हैं mainly लगे रहते हैं, दो ऊपर में होते हैं एक नीचे में होते हैं. ठीक है? The aluminium alloy piston are reinforced under the head by 4 to 6 ribs. Each aluminium alloy piston are reinforced under the head by 4 or 6 ribs. Ribs बने होते हैं. Each of the thickness 0.3T to 0.5T mm, where T is the thickness of the piston head in mm. ठीक है? Which varies from 0.13D to 0.15D in stroke engine and 0.1D to 0.220D in two-stroke engine.
where D, external diameter of the piston. Then thickness of the piston valve under ring is equal to thickness of the head. Thickness of the piston valve under the ring is thickness of the head. Then thickness of lower side skirt 0.3 t. Then distance of first compressor ring from the piston crown 0.15 d to 0.30 d for low speed engine and 0.10 d to 0.20 d for high speed engine, where d is the diameter of the engine. Okay, then width of the land between the grooves 0.75 tr, where tr is the axial thickness of the piston ring in mm. अब एक न्यूमेरिकल हम लोग करने जा रहे हैं दैट वी आर गोइंग टू सॉल्व ए न्यूमेरिकल नाउ. न्यूमेरिकल है आपका, न्यूमेरिकल है ए फोर सिलेंडर फोर स्ट्रोक डीजल इंजन, ए फोर सिलेंडर फोर स्ट्रोक डीजल इंजन इज रिक्वायर्ड टू डेवलप is required to develop 14.7 kilowatt at 1000 rpm, at 1000 rpm. ठीक है, the mean effective pressure should be the MEP, mean effective pressure should be 5.5 bar. Calculate the bore and stroke of the engine. Calculate the bore and stroke. Calculate the bore and stroke of the engine. Of the engine. Assume length of the piston stroke. As 1.5 times the bore. As 1.5 times the bore. ठीक है, ये न्यूमेरिकल हमारा है. A four cylinder four stroke diesel engine is required to develop 14.7 kilowatt at 1000 rpm. The mean effective pressure 5.5 bar. Okay, 5.5 bar. Calculate the bore and stroke of the engine. Assume the length of the piston stroke as 1.5 times the bore. ठीक है, now we shall solve this numerical. इस numerical को अब हम लोग solve करेंगे. Solution, number of cylinder पहले कितना दिया है, फोर स्ट्रोक है ना, तो n इज इक्वल टू फोर. नंबर ऑफ सिलेंडर फोर हो गया, n दिया हुआ है. इंडिकेटेड पावर आई पी, इंडिकेटेड पावर दैट इज गिवेन 14.7 किलोवाट है ना, इंडिकेटेड पावर 14.7 किलोवाट. देन स्पीड दिया हुआ है n rpm, स्पीड 1000 rpm. ठीक है, देन लेंथ ऑफ स्ट्रोक एल इज इक्वल टू
1.5D, where D इज द बोर डायमीटर. डी जो है आपका क्या है, डी इज बोर डायमीटर. ठीक है, तो ये चीजें हमको दी हुई हैं. अब हमको निकालना क्या है, कैलकुलेट द बोर एंड स्ट्रोक ऑफ द इंजन. हमको बोर और स्ट्रोक इसका निकालना है, कैलकुलेट करना है. तो इंडिकेटेड पावर जो होता है तुम्हारा आई पी, दैट इज गिवन बाय एन इंटू पी एम ई पी. मतलब एम ई पी मीन इफेक्टिव प्रेशर, एन इंटू एम ई पी इंटू ए इंटू एल स्ट्रोक लेंथ इंटू ए एरिया इंटू एन इंटू के इंटू 10 डिवाइडेड बाय 6. ठीक है, ए क्या है, एरिया ऑफ द पिस्टन. ए जो है वो ए इज एरिया ऑफ पिस्टन ऑब्लिक सिलेंडर, दैट इज गिवन बाय पाई बाय 4 डी स्क्वायर. ठीक है, के क्या है, के नंबर ऑफ पावर स्ट्रोक पर रेवोल्यूशन ऑफ क्रैंकशाफ्ट. नंबर ऑफ पावर स्ट्रोक पर रेवोल्यूशन, ओके, पर रेवोल्यूशन. नंबर ऑफ पावर स्ट्रोक पर रेवोल्यूशन ऑफ क्रैंक शाफ्ट इज इक्वल टू 1 फॉर टू स्ट्रोक सिलेंडर, फॉर टू स्ट्रोक साइकिल इंजन. वन फॉर टू स्ट्रोक साइकिल इंजन. ठीक है, दैट इज हाफ फॉर फोर स्ट्रोक साइकिल इंजन, हाफ फॉर फोर स्ट्रोक साइकिल इंजन. ठीक है, फोर स्ट्रोक साइकिल इंजन. देन एम ई पी 5.5 बार एम ई पी दिया हुआ हमको. द एम ई पी इज 5.5 बार, तो एम ई पी इज योर एम ई पी 5.5 बार गिवन है ये हमको. ठीक है, वन बार इज इक्वल टू कितने को होता है, वन बार इज इक्वल टू 10^5 न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है ना ये. तो 14 एम ई पी दिया हुआ आपको, 14.7 क्या दिया हुआ है, डीजल इंजन इज रिक्वायर्ड टू डेवलप इतना किलोवाट पावर. Now putting the all values, सभी values अब हम put करते हैं तो हमें क्या मिलता है, 14.7 is equal to 4 into 5.5 into 1.5D into pi by 4 D square, pi by 4 D square into 1000 into half into 10, half into 10 divided by 6. पाई जो है तुम्हारा, पाई की वैल्यू मालूम है 3.14 होता है, दैट वी नो. तो यहाँ से हमें डी क्यूब की वैल्यू आएगी और वो कैलकुलेट करने के बाद, सब पूरा कैलकुलेट करने के बाद जो है डी क्यूब की वैल्यू आ रही है 0.00068009 और D इज इक्वल टू 0.08 0.08798.
ठीक है, और एल लेंथ जो हो जाएगा वो आपका कितना 1.5 टाइम्स डी, तो वो हो जाएगा 1.5 मल्टीप्लाइड बाई 88 एंड दैट गिव्स यू 132.0 mm. ये हमारा हो गया लेंथ ऑफ स्ट्रोक. तो यही हमें कैलकुलेट करना था आपको न्यूमेरिकल में जो हमें कैलकुलेट करना था वो था आपका, पूछ रहा था एज्यूम द लेंथ ऑफ द पिस्टन स्ट्रोक एंड 1.5 टाइम्स द बोर. तो कैलकुलेट द बोर एंड स्ट्रोक ऑफ द इंजन, ये कैलकुलेट करना था. तो बोर का स्ट्रोक डी जो हो गया, बोर हो गया आपका, जो कि आपका आया है 0.87808 और लेंथ जो हो गया एमएम में है वो, और लेंथ 1.5 टाइम डी हो गया, तो ये आपका 132 एमएम ये आ गया. ठीक है, आई थिंक दिस न्यूमेरिकल इज क्लियर. ओके, नाउ अनदर न्यूमेरिकल आई वुड लाइक टू सॉल्व अगेन. अनदर न्यूमेरिकल, दिस वॉज वन ऑफ द न्यूमेरिकल विच आई हैव सॉल्व फॉर यू. Another numerical which I am going to solve now. A four cylinder, four stroke SI engine. Okay, question है. Question. A four cylinder. Four stroke SI engine. Four cylinder, four stroke SI engine develops a maximum brake torque of 160 newton meter at 3000 rpm. At 3000 rpm, ठीक है. कैलकुलेट द इंजन डिस्प्लेसमेंट, कैलकुलेट द इंजन डिस्प्लेसमेंट, कैलकुलेट द इंजन डिस्प्लेसमेंट बोर एंड स्ट्रोक, बोर एंड स्ट्रोक. ठीक है, the brake mean effective pressure, the brake mean effective pressure at maximum engine torque point, at maximum engine torque point is 960 kilopascal. ठीक है, एज्यूम बोर इज इक्वल टू स्ट्रोक, ये एज्यूम किया है, एज्यूम बोर इज इक्वल टू स्ट्रोक. आल्सो डिटरमिन रेडियस ऑफ क्रैंक, आल्सो determine radius of crank. ये आपके गेट 90, ये गेट में क्वेश्चन पूछा गया है, गेट 1997. ओके, सो द न्यूमेरिकल इज इंपॉर्टेंट. ए फोर सिलेंडर फोर स्ट्रोक हाँ हो गया, काम हो गया. ओके, ए फोर सिलेंडर फोर स्ट्रोक एसआई इंजन डेवलप्स ए मैक्सिमम ब्रेक टॉर्क ऑफ 160 न्यूटन मीटर एट 3000 आरपीएम. कैलकुलेट द इंजन डिस्प्लेसमेंट बोर एंड स्ट्रोक. द ब्रेक एमईपी मीन इफेक्टिव प्रेशर
at maximum engine torque point is 960 kilopascal. Assume bore is equal to stroke. Also determine the radius of crank. ये आपके गेट का क्वेश्चन है जो कि गेट में पूछा गया है. नाउ आई एम गोइंग टू सॉल्व दिस न्यूमेरिकल. आई एम गोइंग टू गिव यू द सॉल्यूशन फॉर दिस न्यूमेरिकल. अब गिवन क्या है सॉल्यूशन. सबसे पहले क्या है, एन इज इक्वल टू फोर, फोर स्ट्रोक इंजन है ना. के इज इक्वल टू हाफ फॉर फोर स्ट्रोक साइकिल, हाफ होता है फॉर फोर स्ट्रोक साइकिल, ओके, हाफ फॉर फोर स्ट्रोक साइकिल. देन कम्स टीबी, टीबी दैट इज 160 न्यूटन मीटर, ओके. टीबी दिया 160, क्या चीज दिया है, डेवलप मैक्सिमम ब्रेक टॉर्क, टीबी से लिखा ब्रेक टॉर्क 160 न्यूटन मीटर, ओके. देन आरपीएम, आरपीएम एन 3000, ठीक है. देन पी बी ई पी, बी एम ई पी 960 किलो पास्कल. एंड डी इज इक्वल टू एल, न्यूमेरिकल में दिया हुआ है. Assuming bore is equal to stroke, ठीक है, ये हमको given things है. Now P B M E P that is 960 kilopascal and that is equal to 9.6 bar, okay. Now brake power, brake power कितने के बराबर हो जाएगा, 2 pi n t b divided by 60 into 1000 kilowatt and that gives you 10/6 किलोवाट में, ठीक है. अब सब वैल्यू हम रखेंगे तो वैल्यू 2 पाई, एन की वैल्यू मालूम है 3000 इंटू 160 डिवाइडेड बाई 60 इंटू 1000, ठीक है, दैट इज इक्वल टू एल 9.6 इंटू डी इंटू पाई बाई 4 डी स्क्वायर एरिया इंटू 3000 इंटू हाफ इंटू 10, ठीक है, डिवाइडेड बाई 6. यहां से हम जब कैलकुलेट करके निकालेंगे तो हमारा आएगा वैल्यू, हम बीच का कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं, 3000 इज इक्वल टू 2 डी क्यूब और डी की वैल्यू जो हमारी आ जाएगी वो हो जाएगा हमारा डी की वैल्यू दैट विल बी कमिंग 138, डी की वैल्यू जो आएगी 138.7 जीरो एम एम, 0.70, 838.70 mm. नाउ डिस्प्लेसमेंट आर स्वेप्ट वॉल्यूम इज इक्वल टू
स्वेप्ट वॉल्यूम कितना होगा? स्वेप्ट वॉल्यूम दैट विल बी इक्वल टू पाई बाई फोर डी स्क्वायर इंटू एल एंड दैट विल बी 22 डिवाइडेड बाय 7 इंटू 4 इंटू डी क्यूब ठीक है. एंड फ्रॉम दैट वी विल गेट डिस्प्लेसमेंट स्वेप्ट वॉल्यूम दैट इज इट विल बी कमिंग 22 दैट विल बी 22 अपॉन 28 और डी की वैल्यू हमने निकाली है कहीं डी की वैल्यू ये 138.70 mm ठीक है. तो स्वेप्ट वॉल्यूम आपका हो गया पाई बाई फोर डी स्क्वायर इंटू एल डी की वैल्यू एल जो है वो डी के बराबर है तो डी क्यूब हो जाएगा. डी क्यूब के जगह पर उसको हम क्यूब के फॉर्म में लिख सकते हैं जो कि हमने पहले दैट इज 0.002666 ये हो जाएगा 0.00266. देन वी कैन फाइंड आउट डिस्प्लेसमेंट ऑफ स्वेप्ट वॉल्यूम दैट विल बी कमिंग आउट टू बी कितना आ जाएगा ये आ जाएगा 0.002095 मीटर क्यूब ये स्वेप्ट वॉल्यूम हमारा आ जाएगा ठीक है. नाउ आर इज इक्वल टू एल बाई टू है तो रेडियस निकल जाएगा. आर इज इक्वल टू एल बाई टू दिया हुआ है तो रेडियस हो जाएगा. एल हमने निकाल रखा है. एल हमारा लेंथ था 138.70 स्ट्रोक लेंथ है ना. डी इज इक्वल टू एल दिया हुआ है ना. डी इज इक्वल टू एल देखो यहाँ दिया हुआ है तो यहाँ पर हमने रखेंगे वही वैली 138.70 डिवाइडेड बाई टू और इससे हमारा रेडियस आ जाएगा 69.535 mm. इस तरह से हमारा रेडियस भी निकल जाएगा. तो ये न्यूमेरिकल अच्छा है. ये गेट में पूछा गया है आपसे इसलिए मैंने इसको सॉल्व किया है. गेट का न्यूमेरिकल है ये इम्पॉर्टेंट न्यूमेरिकल है आपको समझना चाहिए इसे जहाँ तक हो सके ठीक है. अब उसके बाद हमारा आता है क्या चीज डिजाइन ऑफ कंप्रेशर रिंग ऑफ द पिस्टन. पिस्टन रिंग कैसे डिजाइन किया जाता है उसके बारे में अब हम लोग थोड़ा सा देखेंगे. डिजाइन ऑफ द कंप्रेशन रिंग ऑफ द पिस्टन ये न्यूमेरिकल हमने सॉल्व किया आपके लिए. नेक्स्ट कम्स ऑफ द पिस्टन रिंग ऑफ पिस्टन डिजाइन ऑफ द पिस्टन रिंग ऑफ द पिस्टन इसके ऊपर थोड़ा सा हम लोग देखें. द कंप्रेशन रिंग्स विड्थ हैज बीन रिड्यूस्ड considerably from 3 mm to 1.5 mm in the present day's car. रिंग का जो तुम्हारा है विड्थ जो है चौड़ाई वो बहुत कम कर दिया गया है. By using the reduction in the ring width provides better resistance to ring flutter and ring scuffing. फैलने से रोकता है. By using a thin ring width the piston height also shortens. Piston height भी कम हो जाता है which means overall size of the engine is also reduced and problem of ring inertia is diminished. Inertia जो होता है ring का वो एकदम खत्म हो जाता है okay. But reduction of the ring width without suitable thickness width ratio may render its unsuitable to the ring groove and machining of narrow ring grooves
इन द पिस्टन इज ऑल्सो वेरी डिफिकल्ट. ठीक है, मशीनिंग ऑफ द नैरो रिंग इज ऑल्सो डिफिकल्ट. ठीक है, but the narrowing grooves in the piston is also very difficult and time consuming and requires a special tool. uske liye bahut special tool bhi chahiye aapko. most of the rings are made of chrome plated cast iron for bearing high pressure and temperature. material kya hota hai? chrome plated cast iron. now the first compression ring cross section is generally made plain rectangular, but second compression ring is tapered towards cylinder wall because the pressure of the second ring is less. therefore some empirical dimension are given below. radial thickness tr, radial thickness of the ring, radial thickness of the ring, piston ring ka radial radial thickness TR, that is given by 0.05D to 0.1D. ठीक है, width of the ring WIDTH, width of ring ठीक है, width of the ring W is equal to 0.8 TRMM. ठीक है, where d is the diameter of the cylinder bowl in mm, where d is dia of the cylinder bore in mm. theek hai, ring groove depth clearance is taken at 0.7 mm. ring groove ka depth jo hota hai, iska ek sketch bhi bana diya jaye zyada acha rahega, आपको समझ में आएगा. रिंग ग्रूव डेप्थ ठीक है, गैस प्रेशर, दिस गिव्स गैस प्रेशर. गैस प्रेशर, रिंग प्रेशर, रिंग प्रेशर, रिंग ग्रूव क्लियरेंस. This is your ring groove clearance. This is your ring groove clearance. Then piston. This is your piston. Piston. side clearance, this is your side clearance, side clearance, then this is your cylinder wall, cylinder wall, piston ring,
पिस्टन ग्रूव क्लियरेंस साइड के हो गए, फोर्सेस एक्टिंग ऑन रिंग, दिस आर द फोर्सेस एक्टिंग ऑन द पिस्टन रिंग, रदर आई शुड से फोर्सेस एक्टिंग ऑन द पिस्टन रिंग के ऊपर जो फोर्सेस वर्क कर रही हैं, ये उनके बारे में फोर्सेस एक्टिंग ऑन द पिस्टन रिंग, ओके। देन सम एम्पिरिकल डायमेंशंस आर टेकन बिलो, रेडियल थिकनेस टी आर इज इक्वल टू 0.521 0.1 डी, विड्थ ऑफ द रिंग डब्ल्यू इज इक्वल टू 0.8 TR mm, वेयर डी इज द डायमीटर ऑफ द सिलेंडर बोर इन mm. रिंग ग्रूव्स डेप्थ क्लियरेंस इज टेकन 0.7 mm टू 0.95 mm डिपेंडिंग अपॉन द थिकनेस ऑफ द रिंग्स एंड साइड क्लियरेंस वेरीज फ्रॉम 0.1 to 0.20 mm एंड द रिंग गैप बिटवीन द एंड इज अबाउट 1 to 1.5 mm, ठीक है। ये हमने आपको दिखाया कि पिस्टन रिंग के ऊपर कौन कौन से फोर्सेस एक्ट करती हैं। नेक्स्ट कम्स कनेक्टिंग रॉड, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, कनेक्टिंग रॉड। कनेक्टिंग रॉड, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द इंजन। सिलेंडर पिस्टन कनेक्टेड कनेक्टिंग रॉड एंड क्रैंक फॉर्म ए फोर बार मैकेनिज्म, फोर बार मैकेनिज्म होता है वो। द फंक्शन ऑफ कनेक्टिंग रॉड इज टू ट्रांसफॉर्म द रेसिप्रोकेटिंग मोशन ऑफ द पिस्टन इन टू रोटरी मोशन ऑफ द क्रैंकशाफ्ट विद द हेल्प ऑफ क्रैंक, ठीक है। द कनेक्टिंग रॉड इज सब्जेक्टेड मेनली टू एक्सियल स्ट्रेस एंड बेंडिंग स्ट्रेस, उसके ऊपर कौन कौन से स्ट्रेस लगते हैं, एक्सियल और बेंडिंग दोनों लगता है। द रेसिप्रोकेटिंग मोशन ऑफ द पिस्टन गैस प्रेशर ऑन इट एंड इनर्शिया फोर्स प्रोड्यूस्ड एक्सियल स्ट्रेस इन द कनेक्टिंग रॉड। द सेंट्रिफ्यूगल फोर्स प्रोड्यूस्ड बेंडिंग स्ट्रेस विद इन द प्लेन ऑफ द रोटेशन, बेंडिंग स्ट्रेस भी होता है। टू रिड्यूस दिस फोर्सेस क्रॉस सेक्शन ऑफ द कनेक्टिंग रॉड इज मेड इन आई सेक्शन विच रिड्यूसेस द वेट एंड एरिया ऑफ द क्रॉस सेक्शन फॉर मिनिमाइजिंग द स्ट्रेस। द कनेक्टिंग रॉड आर फॉर्म्ड बाई ड्रॉप फोर्जिंग प्रोसेस और बाई कास्टिंग, कास्टिंग से या ड्रॉप फोर्जिंग प्रोसेस से बनाया जाता है। द मटेरियल यूज्ड आर एलॉय स्टील एंड एल्युमिनियम एलॉय आर ड्यूरे एल्युमिनियम। देन डिजाइन कंसिडरेशन फॉर कनेक्टिंग रॉड एंड पिस्टन पिन, क्या डिजाइन कंडीशन उनके लिए होता है। टू रिड्यूस द वेट एंड हाइट ऑफ द इंजन, टू रिड्यूस द वेट एंड हाइट ऑफ द इंजन इट इज एसेंशियल टू रिड्यूस द लेंथ ऑफ द कनेक्टिंग रॉड, है ना। वेट और हाइट कम करने के लिए इंजन का कनेक्टिंग रॉड जो है लेंथ उसका कम कर दिया जाता है। फॉलोइंग स्ट्रेस एक्ट ऑन द कंपोनेंट रॉड, एक्सियल स्ट्रेस ड्यू टू द गैस प्रेशर ऑन द पिस्टन, सबसे पहले एक्सियल स्ट्रेस उसके ऊपर वर्क करता है। देन इनर्शिया फोर्स ऑफ रेसिप्रोकेटिंग पार्ट, उसके बाद इनर्शिया फोर्स वर्क करता है रेसिप्रोकेटिंग पार्ट की वजह से। देन बेंडिंग स्ट्रेस ड्यू टू सेंट्रिफ्यूगल फोर्स, सेंट्रिफ्यूगल फोर्स लगता है उसके ऊपर, उसके बाद बेंडिंग स्ट्रेस भी वर्क करता है। टू हैव स्ट्रॉन्गर एंड रिजिड कनेक्टिंग रॉड विद लेसर वेट द रॉड इज मेड इन आई सेक्शन विच इजली टेक्स ऑन ऑल द अबव मेंशन फोर्सेस, इसीलिए कनेक्टिंग रॉड जो होता है वो आई शेप में बनाया जाता है। दैट इज वेरी क्लियर फ्रॉम हियर। ठीक है, तो द शेप इज लाइक समथिंग लाइक दिस, कनेक्टिंग रॉड, ओके। द शेप इज समथिंग लाइक दिस, कनेक्टिंग रॉड का जो शेप होता है वैसा होता है, ठीक है। द स्मॉल एंड ऑफ द कनेक्टिंग रॉड होल्ड्स द पिस्टन विद द हेल्प ऑफ ए पिस्टन पिन फॉर कीपिंग लाइट वेट, पिस्टन पिन is made in tabular form. The surface of the pin is heated, treated by carburizing at around 900 degrees centigrade and then hardened and tempered.
it is given a very fine finish of about 0.10 micrometer. The clearance between the pin and its push is kept 7.5 micrometer to minimize the noise. Okay? The big end of the connecting rod fits at the crank pin. The big end is always split. दो टाइप में होता है. अजय द बिग एंड इज ऑलवेज स्प्लिट. ए होल इज ऑल्सो ड्रिल्ड फ्रॉम बिग एंड टू स्मॉल एंड फॉर फोर्सिंग लुब्रिकेटिंग ऑयल फ्रॉम बिग एंड टू लुब्रिकेट द पिस्टन पिन एंड इट्स बुशेस. ठीक है, एक इसके बीच में होल भी बना रहता है जो कि लुब्रिकेशन के काम में आता है. देन फ्लाईव्हील इफेक्ट. फ्लाईव्हील क्या होता है? दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द इंजन. बिना फ्लाईव्हील का तो कोई इंजन होता ही नहीं. ठीक है, फ्लाईव्हील क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा देखा जाए. ए फ्लाईव्हील विल रिड्यूस द स्पीड फ्लक्चुएशन टू ए मिनिमम बट इट इज रिस्पॉन्सिबल टू एक्सेलरेटिंग और डी एक्सेलरेशन वेन वेरी स्लो. इन ऑटोमोबाइल द रिस्पॉन्स टू पिकअप must be quick, therefore there is a limitation to size of flywheel. Flywheel ka size aisa nahi bahut bada sa banate hain ya bahut chhota sa banate hain. That is the reason the automobiles use multi cylinder engines of a small size which gives a smooth torque ratio which reduces cyclic fluctuation and hence a small flywheel size becomes sufficient to act as a energy reservoir. मल्टी सिलेंडर लगा रहता है, मल्टी सिलेंडर पर डिफरेंट एंगल पर टॉर्क मिलेगा तो वेरिएबल टॉर्क होगा, इसलिए फ्लाईव्हील छोटा भी हो सकता है मल्टी सिलेंडर में. ए लार्ज फ्लाईव्हील रिड्यूसेस द स्पीड फ्लक्चुएशन टू अ मिनिमम बट इट्स रिस्पॉन्स टू एक्सेलरेशन और डी एक्सेलरेशन विल बी वेरी स्लो. इन ऑटोमोबाइल द रिस्पॉन्स टू पिकअप मस्ट बी क्विक, देयरफॉर there is limitation to the size of flywheel. Flywheel ka size ka limitation hota hai. A single cylinder engine torque varies with crankshaft rotation. The torque ratio is quite high for single cylinder. It will become more smooth for multi cylinder engine and give smooth running of engine with less vibration. Theek hai, to torque variation kaise hota hai engine mein? Let us draw the sketch also for the torque variation. ये गया है 80 तक, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 एंड 80. ठीक है, ये आपका ठीक है, ये आपका 90 डिग्री, ये आपका 180 डिग्री, ये आपका 360 डिग्री, ये आपका 540 डिग्री एंड ये आपका 720 डिग्री. ठीक है, ये डिफरेंट दैट इज सक्शन
सक्शन हो गया, देन कंप्रेशन, देन पावर, पावर स्ट्रोक एंड देन एग्जॉस्ट. एग्जॉस्ट हमारा पूरा यहां से यहां तक रहता है, दैट इज योर एग्जॉस्ट. ठीक है, ये आपका हो गया क्रैंकशाफ्ट रोटेशन. क्रैंकशाफ्ट क्रैंकशाफ्ट रोटेशन. ठीक है, नाउ ये क्रैंकशाफ्ट रोटेशन का हमने आपको स्केच बना के दिखा दिया. नाउ कैमशाफ्ट ड्राइव. कैमशाफ्ट ड्राइव क्या होता है? नेक्स्ट वन इज योर कैमशाफ्ट ड्राइव. कैम शाफ्ट ड्राइव. कैमशाफ्ट ड्राइव क्या होता है? द कैमशाफ्ट इज फोर स्ट्रोक इंजन रोटेट्स एट हाफ द स्पीड ऑफ द क्रैंकशाफ्ट. द फॉलोइंग थ्री मैकेनिज्म यू आर यूज्ड to derive the camshaft by taking power from the crankshaft. First one, timing gear used for car. Second one, sprocket and chain system used for motorcycle and scooters. Third one, toothed timing belt mechanism used for some cars. Now timing gear kya hota? What is timing gear? In this drive, a small gear is mounted on the crankshaft and the bigger diameter gear is mounted on the camshaft. The size of the gear makes the camshaft to rotate at half the speed of the crankshaft. The camshaft is rotated at high speed, at half speed, because of the valves have no open and close ones in every two revolution of the crankshaft. Okay? Haan, bolo. Haan, bas khatam ho raha. Okay? Then, timing gear ke baare mein ho raha tha. Timing gear. In this drive, the main gear is mounted on the crankshaft and the other bigger diameter gear is mounted on the camshaft. This size of gear makes the camshaft to rotate at the half speed of the crankshaft. The camshaft is rotated at half speed because of the valve have to open and close once in every two revolution of the crankshaft. The timing gear are shown. The camshaft gear has twice the number of teeth than crankshaft gear. ठीक है, नंबर ऑफ टीथ डबल होता है. बोथ द टाइमिंग गियर्स आर सच डिजाइंड दैट द सम ऑफ देयर डायमीटर इक्वल द सेंटर ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द एक्सिस ऑफ क्रैंकशाफ्ट एंड क्रैंकशाफ्ट. द बोथ गियर आर कॉल्ड टाइमिंग गियर बिकॉज दे आर प्रोवाइडेड विद टाइमिंग मार्क. द टू मार्क्स आर मैच्ड टूगेदर इन सच अ मैनर दैट ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ द वाल्व टेक प्लेस at the accurate and correct timing of the working cycle of the engine. After repair and overhauling of the engine, the two gears are reassembled by keeping timing in line. So, ye timing gear hua aapka? Timing gears are made of each cast iron steel aluminium alloy or some special plastic. These days, Bakelite gears are becoming popular as they are light in weight, make no noise and lubrication is also not required. Now, iska ek numerical problem bhi diya hua hai isme. Iska ek chhota sa numerical problem hai. Is numerical ko aap log khud karne ki koshish kijiyega. Design a set of timing gear for transferring power from crankshaft to camshaft. The camshaft
must rotate at half the speed of the crankshaft. The axis, two axis distance between the two shafts is 36 centimeters. अब ये टाइमिंग गियर होता क्या है? Let us see what is this timing gear. Timing gear क्या है? Timing gear जो है वो आपका छोटा सा बना दे रहे हैं टाइमिंग गियर. एक ये गियर होता है और एक छोटा सा गियर होता है, ठीक है? ये दोनों कहलाते हैं टाइमिंग गियर, ठीक है? ये टाइमिंग मार्क्स है और कैमशाफ्ट गियर, ये कैमशाफ्ट गियर होता है. क्रैंकशाफ्ट गियर, ये क्रैंकशाफ्ट गियर है. क्रैंकशाफ्ट गियर और ये कैमशाफ्ट गियर है, ठीक है? कैमशाफ्ट गियर और क्रैंकशाफ्ट, टीथ बने रहते हैं इसके ऊपर. एक ही छोटा सा गियर होता है. ये ठीक है, ये आपका कैमशाफ्ट गियर हुआ, ये आपका, दिस इज योर टाइमिंग गियर. टाइमिंग गियर, ओके, दैट्स ऑल, दैट्स ऑल फॉर टुडे. काफी कुछ हमने बता दिया आप लोगों को. देयरफॉर नाउ इट इज 1 hour 2 minutes. ओके, कंट्रोल पी, कंट्रोल